हेलो गाइस, कैसे हो आप सभी। आई होप आप सब बढ़िया होंगे। तो गाइस, मैं अपनी बाइक में करा रहा हूँ साइलेंसर का काम। जो साइलेंसर की आवाज़ थी, फट फट की आवाज़ जो आती थी, जाली फट गई थी, उसी को ठीक करा रहा हूँ। और ये शकील भाई कर रहे हैं अपनी बाइक में काम। तो देखिए, नीचे मैंने होल करा दिया है और अब ऊपर होल करा रहा हूँ। तो गाइस चलिए, मैं पहले आपको इसका पहले वाला साउंड चेक करा दूँ, उसके बाद आपको आगे की वीडियो दिखाऊँगा। आप लोग चेक करिए, थ्रोटल देना। ये देखो जो आवाज आ रही है ना, तो चलिए गाइस, चलते हैं इस बाइक को सही कराने के लिए, आई मीन साइलेंसर को सही कराने के लिए। और मैं आपको शकील भैया की दुकान पर ही मिलता हूँ डायरेक्ट। चलिए। तो भाई, ये तो होल करने से मेरी प्रॉब्लम तो सॉल्व होने वाली है, वो मैं आपको आगे वीडियो में इसकी आवाज़ सुनवाऊँगा। मैं एक बात बता दूं, अगर आपके पास TVS अपाचे RTR 164 भी है, अगर आपकी बाइक में ये वाली प्रॉब्लम नहीं आई है, तो भाई ये हर बाइक में आने वाली है। मैं आपको बता दूं, अगर आपकी बाइक में अभी नहीं आई है तो आगे आएगी, क्योंकि 164 भी में ही डबल पाइप आते हैं और उसमें से जाली फटने का उसी में से आवाज़ आती है। जो पुरानी वाली अपाचे थी उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं आने वाली भाई, क्योंकि उसमें वेंट पाइप में सिंगल पाइप आता है और RTR 164 में डबल पाइप आते हैं। तो इसमें ये वाली प्रॉब्लम सारी बाइक्स में आती है। तो अब शकील भैया गैस वेल्डिंग से इन दोनों होल को भर देंगे और अपनी प्रॉब्लम तो भाई सॉल्व होने वाली है। भाई 164 का ये जुगाड़ है। और यार, कौन डाले 12,000 रुपये न्यू साइलेंसर के लिए, जब हमारा काम 150 या 100 रुपये में हो जाएगा। तो मैंने यार यही जुगाड़ करवाया था, क्योंकि 12,000 रुपये कौन डाले यार न्यू साइलेंसर लगवाए अपनी बाइक में। और इससे भी एकदम आवाज़ न्यू होने वाली है। तो गाइस, मैं अभी आपको सुनवाऊँगा। और अभी गैस वेल्डिंग से शकील भैया भर रहे हैं, उन होल को अच्छे से भर देंगे, जिससे कि कहीं पे भी कोई सुराख नहीं रहे, जिससे कि कहीं से आवाज़ निकले थोड़ी भी। तो भर रहे हैं अभी इनको। तो गाइस, मैं आपको बता दूं, मैंने इस साइलेंसर की बात सर्विस सेंटर पे जाकर भी करी थी यार, और मेरे को 12,000 रुपये का बताया था न्यू साइलेंसर पड़ेगा। तो भाई, न्यू साइलेंसर के चक्कर में क्यों पड़े हैं यार, जब हम बाहर से अच्छा काम करा ही लेंगे। तो भाई, ये वाला जुगाड़ मैंने करा दिया है। और बाकी आप लोग टेंशन बिल्कुल भी मत लेना, जो भी प्रॉब्लम्स आएगी मैं बताता रहूँगा और आप लोगों के साथ अपनी बाइक का एक्सपीरियंस पूरा शेयर करता रहूँगा। तो आपको डरने की ज़रूरत नहीं है बिल्कुल भी। जो भी काम करवाऊँगा, सारी वीडियोस आपको अपने मेरे यूट्यूब चैनल पर मिलती रहेंगी। तो देखते रहिए भाई अपने भाई का चैनल, और वीडियो को लाइक कर देना अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी हो। तो कमेंट करके एक बार ज़रूर बताना मैंने काम कैसा कराया भाई। ओके। तो ये शकील भैया थे जिन्होंने अपनी बाइक में काम किया। हेलो गाइस, चलिए तो मैं आपको अपनी बाइक की साउंड सुनाता हूँ, जो मैंने अपना साइलेंसर सही कराया है। अब उसका साइलेंसर की आवाज़ जो थी वो ठीक हो चुकी है बिल्कुल। तो अब कोई दिक्कत की बात नहीं है, अब तुम्हारा भाई राइडिंग प्रो करेगा। तो चलिए, मैं आपको एक बार उसकी आवाज़ सुना दूँ। जैसे पहले न्यू बाइक आती है ना शोरूम से, अब उस तरह की आवाज़ हो गई है। और ज़्यादा कोई खर्चा भी नहीं है इसमें। सोच रहे हो कि न्यू साइलेंसर डलवा दिया है, सिर्फ और सिर्फ 150 रुपये में ठीक हो चुकी है मेरी बाइक। जो 12,000 का साइलेंसर पड़ रहा था ना, सिर्फ 150 रुपये में काम हो गया। चलिए आपको दिखाता हूँ, इसके बाद सुनाता हूँ। स्टार्ट करो बोलते गाड़ी को। तो देखिए गाइस, पहले आपने जो आवाज़ सुनी थी साइलेंसर की, वो कैसी थी और अभी कैसी है। थोड़ा एक्सीलेटर देना। ये देखिए, बिल्कुल न्यू हो चुकी है। साइलेंसर से आवाज़ जो आ रही है, एकदम क्लियर आवाज़ आ रही है, कोई दिक्कत नहीं है, सुन सकते हैं भाई आप। और जो मैंने साइलेंसर सही कराया है, तो वो यहाँ पे कराया है। ये देखिए, एक स्पॉट यहाँ पे लगवाया था, एक नीचे है यहाँ पे। और बाकी अपनी बाइक ये है भाई, और ये अपने दोस्त हैं। तो एक बारी एक्सीलेटर और दो। तो गाइस, ये शकील भैया की दुकान है, इंडिया नंबर 1 ATM के पास, आवल खेड़ा वाले रोड पर ही भैया की दुकान पड़ती है। जिस भाई की बाइक में कोई काम करवाना हो तो भैया के पास ज़रूर आना भाई, अच्छे से कर देंगे। गाइस चलो, तो मिलते हैं यार किसी न्यू वीडियो के साथ। अभी तक के इस वीडियो को देखो, आगे से वीडियो तो आती रहेंगी आप सभी के लिए, ठीक है। तो न्यू वीडियो बहुत जल्दी मिलेगा तुम्हारा भाई, अच्छी सी वीडियो के साथ। चलिए, ये प्रॉब्लम सॉल्व हो चुकी है, तो मैं भी खुश हूँ। बाकी चलिए मिलाएँ किसी नेक्स्ट वीडियो के साथ। ओके, बाय बाय, ख्याल रखो अपना।